सूने रेगिस्तान में रहता था एक मेहनती तोता मित्तू। हर दिन तेज धूप में वो लकड़ियां, पत्ते और पत्थर इकट्ठा करता, थक जाता, रो भी पड़ता, पर रुकता नहीं था। दिन बीतते गए, दर्द बढ़ता गया, पर उसका सपना उससे बड़ा था। आखिर एक सुबह मित्तू ने अपना छोटा सा घर बना लिया। उसकी मेहनत ने रेगिस्तान की खामोशी को खुशी में बदल दिया। याद रखना,